हेलो गाइज, कैसे हैं दोस्तों। गुड मॉर्निंग। आप सभी देख पा रहे हैं कितना अच्छा बेहतरीन नज़ारा है। हम आप सभी को बताना चाहेंगे, हम आज आए हुए हैं अपने गांव। तो यहाँ का देखिए कितना अच्छा नज़ारा है। और आप सभी जानते हैं गांव का वातावरण कितना शांत और शुद्ध होता है। जैसे कि बड़े शहरों में आप जानते हैं एक्यू लेवल बढ़ जाता है, जिससे लोगों को प्रॉब्लम्स आती हैं, जिनमें क्या है उससे आपके अंदर इतना ज़्यादा दिक्कत करता है जितने कि आप दिन में 10 सिगरेट पीते हैं। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि आपको वातावरण कितना ज़रूरी है। तो आप सभी से एक निवेदन है, आप सभी जहां भी रहें, जिस भी घर जहां भी आपका गांव हो, तो वहां आप अपने घर पे 1 से 2 पेड़ ज़रूर लगाएं, ताकि पर्यावरण आपका शुद्ध बना रहे और वातावरण से आप कनेक्ट रहें। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।